وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم درود شریف پڑھو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گرامی قدر علماء کرام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو اللہ کا ہم سب پر بہت بڑا احسان اور بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے ہم سب کو دین کی نسبت پر تھوڑی دیر کے لیے اپنے گھر میں جمع فرمایا دعا کرو اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے اور یہ مبارک مہینہ ہے اللہ سے دل سے دعا کر لو اللہ تو نے اپنے فضل و کرم سے جیسے ہمیں یہاں مسجد میں جمع فرمایا اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرمائے میرے پیارے دوستو ہمارے اکابر علماء میں ایک زبردست عالم دین حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب نور اللہ المرقدہ اللہ ان کے قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے اللہ ہم سب کی طرف سے انہیں بہترین بدلہ نصیب فرمائے امت پر وہ احسان کیا ہے امت کے ساتھ وہ احسان کیا ہے کہ کتاب لکھ کر ہمیں پیش کی ہے جس کو ہم کہتے ہیں فضائل الاعمال یہ کتاب روزانہ ہم پڑھتے بھی ہیں سنتے بھی ہیں اور ان کی مقبولیت اللہ کے یہاں ان کا مقام اتنا زبردست کہ یہ کتاب کئی زبان میں شائع ہو چکی ہے کئی زبان میں اویلیبل ہے اتنے زبردست عالم دین کے خلیفہ یعنی ایک مرید جن کو کہتے ہیں حضرت اقدس مفتی کفایت اللہ صاحب نور اللہ المرقدہ بڑے زبردست ولی کامل تھے گمنام بزرگ تھے شہرت پسند نہیں تھی انہیں لوگوں میں چھپ کر رہتے تھے شہرت بالکل پسند تھی نہیں اس لیے ان کو کوئی جانتا نہیں ہے ورنہ ولی کامل تو بڑے زبردست تھے بڑا اونچا مقام اور تواضع اور ان کی ساری تو اللہ نے بے مثال دی تھی ایک مرتبہ حضرت دبئی میں بیان فرما رہے تھے دبئی ایک کنٹری ایک جگہ ہے وہاں پر بیان فرما رہے تھے تو حضرت کے بیان کو کسی نے ٹیپ کرنے کی کوشش کی تو حضرت نے اپنے بیان کو ٹیپ کرنے سے منع کر دیا یہاں پر روزانہ ٹیپ ہوتے ہیں عصر بعد کے بیان ٹیپ مغرب بعد کے عشاء بعد کے فجر کے جتنی بھی باتیں جمعہ کی لیکن ان کا اخلاص ان کا تقویٰ ان کا پرہیزداری اتنے زبردست ولی کامل جن کو لقب ملا شفیق الامت یعنی امت سے محبت رکھنے والے امت سے مہربانی کرنے والے ایسے زبردست ولی کامل نے اپنے بیان کو ٹیپ کرنے سے روک دیا اور فرمایا کہ میری خواہش یہ ہے کہ تم میرا بیان ٹیپ نہ کرو اس لیے کہ علم سینوں میں آتا ہے اور اتنا زبردست ولی کامل جس کو اللہ نے اتنا اونچا مقام دیا اتنا اونچا مرتبہ دیا لیکن تواضع اتنی زبردست ہے کہ میرا بیان ٹیپ کے قابل نہیں ہے اس وقت حضرت نے ایک بات بیان فرمائی کیا فرمایا کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بہت اونچے درجے کے صحابی آپ جانتے ہو نا بھائی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ جمعہ میں خطبہ دے رہے تھے اور خطبے میں بڑی زبردست بات بیان فرمائی کیا فرمایا یا ایہا الناس اے لوگو انتم اليوم
आज के जमाने में तुम्हें ऐसे इमाम की जरूरत है, इला इमामिन फआलिन अहवज मिनकुम इला इमामिन कव्वाल। ए लोगों, आज के जमाने में तुम्हें ऐसे इमाम की जरूरत है, तुम्हें ऐसे मुदर्रिस की जरूरत है, तुम्हें ऐसे मुअल्लिम की जरूरत है, तुम्हें ऐसे मुबल्लिग की जरूरत है जिसकी जुबान कम चलती हो लेकिन उसका दिल ज्यादा चलता हो। आज जुबान बहुत चलती है, हजरत फरमाते थे तकरीरें बहुत होती है तासीर नहीं है, तकरीरें बहुत है तासीर नहीं है। और हजरत ने बयान पे नसीहत भी फरमाई कि दिमाग में जब मशीनों में मोबाइल में रिकॉर्डिंग में बयान को टेप करोगे तो सिर्फ तुम्हारा दिमाग बनेगा, और दिल में टेप करोगे तो इंशाल्लाह जिंदगी बनेगी। असल किसको बनाना है भाई, किसको बनाना है? अल्लाह भाई बाल ने बड़ी जबरदस्त बात कही है, तेरे सीने में दम है, तेरे सीने में दम है दिल नहीं है, तेरे सीने में दम है दिल नहीं है, तेरा दिल गर्वी महफिल नहीं है, तेरा दम गर्वी महफिल नहीं है, दिल है ना तेरा ना मेरा मुसलमान, तू भी नमाजी मैं भी नमाजी। असल जो बयान टेप करना है वो दिलों में टेप करो, दिलों में टेप करोगे इंशाल्लाह जिंदगी बनेगी। आज लोग क्या समझते हैं, इमाम साहब बयान नहीं करते तो वो आलिम नहीं है, गलत है मेरे प्यारे दोस्तों। असल जो फिक्रमंद आदमी वो है जिसकी दिल की फिक्र हो, जुबान से तो आदमी कुछ भी कह दे लेकिन दिल में फिक्र होना चाहिए, दिल में एहसास होना चाहिए, दिल में उम्र का गम होना चाहिए, दिल में उम्र का प्यार होना चाहिए। और ये बात भी याद रख लो कि बयान करने से कोई बड़ा आलिम नहीं होता, बोलो होता है बड़ा आलिम? बयान करने से कोई बड़ा आलिम नहीं होता है, और बयान न करने से कोई छोटा आलिम? बड़ा आलिम और छोटा आलिम कौन है? जिसके दिल पे अल्लाह का डर हो। मैं हमारे हजरत का जो तस्किरा कर रहा हूँ, बेडी का एक मदरसा है माही मदरसा, मैंने हमारे महबूब भाई से भी कहा, हमारे मौलाना से भी कहा कि अपने बच्चों को वहां पढ़ने के लिए भेजो, इंशाअल्लाह अगर आपका बच्चा मदरसे के उसूल के मुताबिक रहेगा, मदरसे के कानून के मुताबिक रहेगा, मैं खुदा के घर में बैठकर वादा करता हूँ तुम अपने बच्चे को कम कर दोगे, वो मदरसा तुम्हें हीरा बनाकर वापस करेगा इंशाअल्लाह, हीरा बनाकर वापस करेगा इंशाअल्लाह। तो वो मदरसे में हमारे उस्ताद मोहतरम बड़े नेक दिल उस्ताद हजरत मौलाना अफजल साहब पालनपुरी मजाजी अहमद बनगा, दो बड़े जबरदस्त मुशफिक उस्ताद थे मेरे, वो फरमाते थे कि अगर लोगों में सबसे बड़ा आलिम जाहिर होना हो, बोला ना सुनने जैसी बात है, लोगों में सबसे बड़ा आलिम जाहिर होना हो तो तीन ताको सही कर लेना। कितनी ताको? तीन ता, तीन ताको सही कर लो। सबसे पहली ता तकरीर, क्या कुछ भी आता नहीं है लेकिन तकरीर अच्छी आती है, हाँ बहुत अच्छे बोलाना है, बहुत बड़े बोलाना है, हालांकि आता कुछ नहीं है, सिर्फ कुछ बोलने का सलीका आ गया, कुछ बोलने का ढंग आ गया तो बहुत बड़े बोलाना है। नंबर दो तजवीद, कुछ भी आता नहीं है लेकिन कुरान पढ़ने का सलीका बड़ा जबरदस्त है, कुरान का अंदाज बड़ा जबरदस्त है, बहुत बड़े मौलाना है, बहुत बड़े कारी साहब है। और नंबर तीन तहरीर, यानी उर्दू लिखने का अंदाज। और मैंने एक चीज इस जमाने के दरबार से पढ़ा, ये पढ़ा कि ताबीज। आज लोग आलिम किसको समझते हैं? जिसको दो काम आते हो। कितने काम आते हो? एक तो तकरीर आती हो और एक ताबीज आता हो, ये सबसे बड़ा आलिम शुमार होता है, ये सबसे बड़ा आलिम। हालांकि ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है। कभी हमारे हजरत अब्दुल मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी बड़ी जबरदस्त थी, तवादु अल्लाह ने बेमिसाल दे रखी थी, उम्मत का गम उम्मत की मोहब्बत बड़ी जबरदस्त थी, जिंदगी में कभी तकब्बुर नहीं, जिंदगी में कभी घमंड नहीं। हमारे महबूब भाई जब हैदराबाद एयरपोर्ट पर लेने के लिए आए तो उस वक्त महबूब भाई ने मुझे गाड़ी में आगे बैठने की जिद की, मौलाना आप सामने बैठो, सामने बैठो। हमारे हजरत अब्दुल मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब नंबर अल्लाह और बरमदो का मिजाज ही था कि उनसे किसी ने कहा कि भाई गाड़ी में आगे बैठो तो फरमाया कि आगे बैठने में इकराम, पीछे बैठने में आराम, आगे बैठने में इकराम, पीछे बैठने में आराम। मैंने महबूब भाई से कहा, भाई महबूब भाई हमारे हजरत आगे नहीं बैठे, मैं कैसे आगे बैठ सकता? हजरत की जिंदगी तक्वा और परहेजगारी में बड़ी जबरदस्त थी। हजरत का एक कॉल ये भी था कि शोहरत पसंद न होना चाहिए, हुब्बे जा हराम, इज्जत की इज्जत की मोहब्बत, मेरा लोगों में मकाम हो जाए, मेरा लोगों में वैल्यू हो जाए, मेरा लोगों में एक शान हो जाए, ये हराम है। हुब्बे जा हराम है, इज्जत जा वाजिब है, जितनी इज्जत है इज्जत की हिफाजत करना वाजिब है,
इज्जत की हिफाजत जरूरी है, इज्जत की मोहब्बत नहीं होनी चाहिए। यही हजरत अब्दुल मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब नबर अल्लाह उल मरमदाऊ ने दुबई में बयान फरमाया, तो फरमाया कि मेरे बयान में मालदार भी हैं और उलमा भी हैं। बोलो कौन कौन है? मालदार भी हैं और उलमा भी हैं। उलमा चाहते हैं कि मैं सबसे बड़ा आलिम बन जाऊं, चाहते कि नहीं चाहते? और हम लोग चाहते कि नहीं चाहते कि हम सबसे बड़े आलिम शुमार हो जाए? और मालदार चाहते हैं कि मैं सबसे बड़ा मालदार बन जाऊं? चाहिए वो मालदार बनने का इलाज बताओ, आज आलिम बनने का भी इलाज बता देता हूं। बड़ा आलिम बनना हो तो क्या करना, और बड़ा मालदार बनना हो तो क्या करना? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए हैं, एक सहाबी ने 80 सवाल हमारे नबी से किए। बोलो कितने सवाल किए? लेकिन 80 सवाल मैं आपको नहीं बताऊंगा, सिर्फ दो सवाल बताऊंगा। कितने सवाल बताऊंगा? दो सवाल बताऊंगा। सबसे पहला सवाल ये किया, इन्नी उरीदु अन अकूना आलमन नास, अल्लाह के नबी मैं सबसे बड़ा आलिम बनना चाहता हूँ। बोलो आप लोग चाहते आलिम बनना? मैं आपको बगैर मेहनत के आलिम बनाता हूँ। आपको मदरसे में 9 साल गुजारने की जरूरत नहीं है। चाहते हो कि नहीं चाहते? मैं तो आलिम नहीं हूँ, नहीं हूँ, हकीकत में नहीं हूँ। आपके यहाँ जितने भी उलमा है, जितने भी अइमा है, अगर मैं इस बात को कसम खा लूं तो शायद गलत नहीं, सब के सब मुझसे इल्म में, अमल में, तकवे में, परहेजगारी में बहुत बहुत आगे। मैं नालायक नाकिस हूँ, मैं तो इनकी नसीहतों का खुद मोहताज हूँ। मैं इनको क्या नसीहत करूँ? मौलाना रोजाना मुझे कहते हैं, मौलाना मैं आपकी बात सुनने से महरूम रहता हूँ, बीमारी भी है इन्हें, मसरूफियत भी है, अल्लाह इनको कबूल फरमाए, मस्जिद के काम में भी इनका चलना फिरना रहता है। मैंने कहा मौलाना कैसी बातें करते हो, मैं खुद आपसे नसीहत हासिल करने के लिए आया हूँ और आप मुझे ये कहते हैं कि मैं आपकी नसीहत का मोहताज? एक कामिल इंसान से कामिल इंसान नाकिस की नसीहत का मोहताज हो सकता है? भाई नाकिस को कामिल की जरूरत होती है, कामिल को नाकिस की क्या जरूरत होती है? तो साहबी ने सवाल क्या किया, मैं सबसे बड़ा आलिम बनना चाहता हूँ। अब मौलाना सुनने जैसी बात है, हमारे हजरत ने इसका तर्जमा क्या किया मालूम है? हदीस का तर्जमा, वो साहबी ने क्या सवाल किया, इन्नी उरीदु अन अकूना आलमन नास, मैं सबसे बड़ा मौलवी बनना चाहता हूँ। क्या सवाल किया? आपके यहाँ उलमा को मौलवी कहते हैं? मौलवी कहते हैं कि नहीं कहते? मौलवी नहीं कहते, मौलाना कहते। मौलवी भी तो कहते होंगे ना? हमारे यहाँ मौलाना उलमा को मौलवी भी कहते हैं, और मौलवी का लफ्ज घटिया समझा जाता है। जैसे मौलाना जमालुद्दीन साहब कहेंगे तो बड़ी इज्जत शुमार होगी, और मौलवी जमालुद्दीन कहेंगे तो इज्जत शुमार नहीं हो सकती है। मौलवी हालांकि मौलवी ये हजरत ने हदीस का तर्जमा किया ने, मैं समझता हूँ मौलाना मौलवी बने बगैर आलिम बनना बेकार है। मैंने पढ़ने के जमाने में नाटक बहुत किए हैं, घर वालों को परेशान बहुत किया है। घर वाले मदरसे में रखते थे, मदरसे को छोड़ कर आ जाओ, यानी धक्के गाड़ी से मैं पढ़ाऊँ। कैसे पढ़ाऊँ? धक्के गाड़ी से, जबरदस्ती जबरदस्ती। अल्लाह का एहसान है, माँ बाप की दुआओं से, असातिज़ा की दुआओं से अल्लाह ने मुझे कुछ दे दिया है। बस अल्लाह ने जो दिया है उस पर अमल की तौफीक नसीब फरमा दे, अल्लाह ने जो दिया है उस पर अमल की तौफीक नसीब फरमा दे। हम अपनी मेहनत से कुछ नहीं कर सकते हैं, हमारे असातिज़ा की, हमारे माँ बाप की, हमारे उस्तादों की दुआ होती है, जिसका नतीजा ये होता है कि अल्लाह अपने दिन का काम लेता है। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि बुखारी शरीफ में हदीस मौजूद है कि अल्लाह कभी कभी अपना दिन का काम गुनहगारों से ले लेता है, कभी कभी अल्लाह अपने दिन का काम गुनहगारों से ले लेता है। एक मरतबा मैं मदरसे में जा रहा था, हमारे गाँव से हमारे बहुत जबरदस्त उस्ताद, बड़े मुशफिक उस्ताद हैं, कारी अबरार साहब एमपी, जो किराद के फन को पढ़ाते हैं। तो उन्होंने बतौर मजाक मुझे कहा कि अरे तुझे आलिम बनने की क्या जरूरत है, आलिम बनने में मेहनत करनी पड़ती है, मौलवी बन जाओ, मौलवी बहुत बनना आसान है। क्या कहा? आलिम बनने में तो पूरी मेहनत करनी पड़ती है कि 9 साल मदरसे में गुजारो, उसके बाद आलिम बनते हैं, लेकिन मौलवी बनने में कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती है। सिर्फ हमारे यहाँ क्या करते हैं, बाजे लोग कुछ पढ़ते हैं, फिर आखिरी दर्जा जो दोहरे हदीस होता है मौलाना, दोहरे हदीस में पढ़कर फारिग हो जाते हैं और मौलवी शुमार हो जाते हैं कि मौलवी बन गए, पूरे आलिम बन गए। उस वक्त मैंने कारी साहब के बात को ये हदीस सुनकर सोचा कि कारी साहब की कहना बिल्कुल सच था कि मौलवी बनना आसान है, आलिम बनना मुश्किल है। आज मैं चाहता हूँ कि सबको मौलवी बनाऊंगा इंशाल्लाह। बोलो चाहते हो सब मौलवी बनना? आज बगैर मौलवी बनाए मैं उठूंगा नहीं यहाँ से इंशाल्लाह, मौलवी तुम्हें बनाकर रहूंगा इंशाल्लाह। मौलवी असल में आप जानते हैं मौलाना मौलावी था। क्या था? मौलावी दो भाव और दो अरबी गलत देखेगा जमा हुए तो क्या हो गया? मौलवी। असल मौला के माना है अल्लाह। क्या माना है?
अल्लाह और मौलवी के माना है अल्लाह वाला, क्या अल्लाह वाला। अब साहबी का सवाल क्या हुआ कि अल्लाह के नबी मैं अल्लाह वाला बनना चाहता हूँ, बोलो अल्लाह वाले हर बन सकते कि नहीं बन सकते। आलिम कोई नहीं बन सकता, आलिम बनने में बड़ी मेहनत होती है, लेकिन अल्लाह वाला बनने में मेहनत होती, अरे बोलो ना, होती है मेहनत नहीं होती। अल्लाह वाला हर जगह इंसान बन सकता है। आप अपनी दुकान पर हलाल कमाई करें, हराम से बचे तो समझो आप अल्लाह वाले हैं। आप 5 वक्त की नमाज का एहतमाम करें तो समझो आप अल्लाह वाले हैं। आप बाजार में अपनी निगाहों को झुका लें तो समझो आप अल्लाह वाले हैं। आप हर वक्त सच बोलने का एहतमाम करें तो समझो आप अल्लाह वाले हैं। आप लोगों के साथ मोहब्बत का मामला करें तो समझो आप अल्लाह वाले हैं। तो अल्लाह वाला बनना तो बहुत आसान, आलिम बनना, आलिम बनना मुश्किल है। चाहते हो भाई अल्लाह वाला बनना? अरे बोलो चाहते हो कि नहीं चाहते। साहबी ने क्या सवाल किया, इन्नी उरीदु अन अकूना लमन नास, हमारे हजरत का दर्द दबा करता हूँ, ए अल्लाह के नबी मैं सबसे बड़ा मौलवी बनना चाहता हूँ। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, इत्तकुल्लाह तकूना लमन नास, बे साहबी अल्लाह से डरो तुम सबसे बड़े मौलवी बन जाओगे। क्या जवाब दिया है, अल्लाह से डरो तुम सबसे बड़े मौलवी बन जाओगे, तुम सबसे बड़े आलिम बन जाओगे। कितना भी इल्म हो लेकिन अमल न हो तो वो आलिम नहीं होता है। बोलो आमिल आलिम होता है? आलिम तो वो है जो अपने इल्म पर अमल करे। कुरान करीम में मौजूद है, इन्नमा यख्शल्लाहा मिन इबादिहिल उलमा, उलमा तो वो है जिनकी जिंदगी में अल्लाह का डर हो, जिनकी जिंदगी में अल्लाह का खौफ हो। और हमारे हजरत ने ये बात भी बयान फरमाई कि कोई कितना भी बड़ा आलिम हो अपने इल्म पर अमल न करे, चाहे बुखारी शरीफ बहुत बड़ी किताब है, कुरान के बाद इसका दर्जा है, मुस्लिम शरीफ बहुत बड़ी किताब है, हदीस की सही किताब है, ये हदीस की किताबें पढ़ाता हो, उसकी शुरुआत भी लिखता हो, उसको समझाता भी हो उम्मत में, लेकिन जिंदगी में अमल ना हो तो वो नबी का वारिस नहीं है, वो आलिम नहीं है। और हमारे हजरत ने ये भी बयान फरमाया, अरबी दा होना कमाल नहीं है, खुदा दा होना कमाल है। अरबी जानने से कोई आलिम बनता? बोलो अरबी जानने से कोई आलिम बनता है? खुदा को जानने से आलिम बनता है, खुदा को जानने से आलिम बनता है, अल्लाह को जानने से आलिम बनता है, अरबी को जानने से आलिम बनता नहीं है। अगर अरबी जानने से कोई आलिम होता तो अबू जहल से अच्छा अरबी बोल सकते हैं। बोलो बोल सकते हैं? अबू लहब जो हमारे नबी के दुश्मन, मक्का के मुशरिकीन हमारे नबी के दुश्मन, उनसे अच्छा अरबी बोल सकते हैं। तो अरबी का समझ लेना कमाल नहीं है, अरबी का जान लेना कमाल नहीं है, खुदा को जान लेना, खुदा को पहचान लेना ये कमाल है। और ये सबसे बड़ा मौलवी है जो अल्लाह को जानने वाला हो। भाई आपको मैंने आलिम बना दिया, बोलो बनाया कि नहीं बनाया? क्या करोगे आलिम बनने के लिए? अल्लाह से डरते रहना, हर मामले में अल्लाह से डरते रहना, अपने कारोबार के मामले में अल्लाह से डरते रहना, अपने घरेलू मामले में अल्लाह से डरते रहना, अपने रिश्तेदारों के साथ सुलूक करने में अल्लाह से डरते रहना, अपने घर वालों के साथ सुलूक करने में अल्लाह से डरते रहना। दुनिया का हर काम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनको करने का काम उनको करते रहोगे, जिनसे रोका उनसे रोकते रहोगे, तो समझो तुम सबसे बड़े मुत्तकी हो, सबसे बड़े मौलवी हो। हमारे हजरत ने दूसरा जवाब ये भी दिया, जो सवाल कितने सवाल का कहा था मैंने आपको, दो सवाल। दूसरा सवाल साहबी ने किया, अल्लाह के नबी मैं सबसे बड़ा मालदार बनना चाहता हूं। क्या सवाल किया? आप चाहते कि नहीं चाहते? हाँ या ना? नहीं चाहते? बहुत पाल है आपके पास। अरे चाहते कि नहीं चाहते? चाहते भाई, जोर से बोलो, चाहते हो? चाहते हो कि नहीं चाहते? और एक बात याद रखो, हमारे हजरत अब्दुस मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब नबुल्लाह बरकतहु ये बात भी बयान फरमाया करते थे, मालदार होना बुरा, मुसलमान मालदार हो सकता है, दुनियादार नहीं हो सकता है। जो जमीनों में लगे हुए हैं, कारोबार में लगे हुए हैं, होटलों में लगे हुए हैं, फैक्ट्रियों में लगे हुए हैं, वो मालदार हैं। जो फंसे हुए हैं वो दुनियादार हैं। समझ में आ गया जुमला? समझ में आया? जो लगे हुए हैं कारोबार में, जमीन के कारोबार में और कोई कारोबार में लगे हुए हैं वो मालदार हैं, फंसे हुए हैं वो दुनियादार हैं।
यानी हाय दुनिया हाय दुनिया हाय दुनिया। और हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ सिखलाइए मालदार बनने की, बोलो सिखलाओ क्या दुआ है, अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका इल्मन नाफिया। अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ सिखलाइए, ए अल्लाह मैं तुझसे ऐसा इल्म मांगता हूं जो लोगों को नफा देने वाला हो, जो मेरी जात को भी नफा देने वाला हो लोगों को भी नफा देना हो। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका इल्मन नाफिया व अमलन मुतकब्बला व रिज़्क़न वासिया। और मैं तुझसे कुशादा रोजी मांगता हूं व रिज़्क़न वासिया। तो मालदार बनना गुनाह, दुनियादार बनना गुनाह है, मालदार बनना गुनाह नहीं है। अब मालदार बनना आप चाहते हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मेरे साथी तुम मालदार बनना चाहते हो तो कुन कनियान, बस कनान इख्तियार कर लो। कनान यानी अल्लाह ने जितना दिया उस पर राजी हो जाओ, सबसे बड़े मालदार हो जाओ। अल्लाह ने जितना दिया उससे राजी हो जाओ, सबसे बड़े मालदार हो जाओगे। और हमारे हजरत के दिल में अल्लाह का डर अल्लाह का खौफ बड़ा जबरदस्त था। कभी कभी आप अपने मुरीदीन को आप चाहने वालों के सामने ये शेर भी कहा करते थे ताकि आखिरत की फिक्र करता हो, यहाँ ऐसे रहे या के वैसे रहे, यहाँ ऐसे रहे या के वैसे रहे, वहां देखना है कि कैसे रहे। हयाते दोनों सा का क्या है शोगम, हयाते दोनों सा का क्या है शोगम, मुसाफिर रहे जैसे तैसे रहे। दुनिया की जिंदगी में तो हम कौन है भाई, मुसाफिर है, कौन है, मुकीम नहीं है, इसलिए कि कोई हमेशा यहाँ रहेगा। बोलो आज तक कभी ने अपने घर में दावा किया है कि मैं हमेशा इस घर में रहूंगा। एक शख्स ने मालदार ने महल बनाया, बहुत जबरदस्त महल, सबको बताता है कि भाई इस महल में कोई फॉल्ट हो कोई कमी हो तो निकालो, इस महल में कोई कमी हो कोई फॉल्ट हो तो निकालो। अब हर एक आकर देखता है कि इस महल में कोई कमी नहीं है कोई फॉल्ट नहीं है। ये बात हमारे हजरत मौलाना कारी रशीद साहब अजमेरी दामत बरकात हो उन्होंने सुनाई थी। अब हर इंसान आकर देखता है कि इस महल में कोई कमी नहीं, इस महल में कोई प्रॉब्लम नहीं। एक वली कामिल को घर पर लाया और वली कामिल से पूछा कि अल्लाह के वली बताओ तो सही इस महल में कोई प्रॉब्लम कोई फॉल्ट कोई कमी है। अल्लाह के वली ने फरमाया इसमें दो प्रॉब्लम है। बोलो कितनी प्रॉब्लम है, दो प्रॉब्लम है। एक प्रॉब्लम एक कमी तो ये है कि ये महल में रहने वाला कभी हमेशा रहने वाला नहीं। एक कमी क्या है, ये महल में रहने वाला कभी हमेशा रहने वाला नहीं है। और दूसरी कमी क्या है कि ये महल भी हमेशा रहने वाला नहीं है बल्कि खत्म होने वाला है। तो अल्लाह ने जितना माल दिया उस पर राजी होना ये सबसे बड़ी मालदारी है। दुनिया की जिंदगी में कोई कैसा भी रहे मालदार बन के जिंदगी गुजारे अमीर बन के जिंदगी गुजारे कहां है, यहाँ ऐसे रहे या के वैसे रहे, वहां देखना है कि कैसे रहे। हयाते दो रोजा का क्या ऐशो गम, दो दिन की जिंदगी का क्या ऐश और क्या गम। अरे जिंदगी कितने दिन की है, दो दिन की जिंदगी का क्या ऐश हो क्या गम हो। मुसाफिर रहे जैसे तैसे रहे, मुसाफिर जैसे भी रहे, बस अल्लाह के अल्लाह अल्लाह जैसे भी हाल में रखे हम हर हाल में अल्लाह से खुश हैं, हम हर हाल में अल्लाह से राजी हैं। और हजरत ने तब उम्मत को फिक्र ये भी दिला देते, ये शेर तो बड़ा जबरदस्त अंदाज में हजरत का पढ़ने का अंदाज था। फिक्रे दुनिया करके देखा फिक्रे उकबा करके दे, फिक्रे दुनिया करके देखा फिक्रे उकबा करके दे, छोड़ अब सारे जिक्र छोड़ अब सारे जिक्र जिक्रे मौला करके दे। कौन किसके काम आया कौन किसका है हुआ, सबको अपना करके देखा रब को अपना करके दे। दुनिया वालों से ताल्लुक लगाए दुनिया वाले साथ नहीं देते, उस परवरदिगार आलम से ताल्लुक कर ले तो परवरदिगार आलम हमारी दुनिया भी बनाते और आखिरत भी बनाते। और हजरत अब्दस की जिंदगी में तकवा उम्मत को समझाते थे कि दिल से लेनाओं को निकालो, किसको निकालो लेनाओं को निकालो और मौला की मोहब्बत पैदा करो। और ये शेर कहते थे अल्लाह की मोहब्बत में तू मेरा कौन, अल्लाह तू मेरा तो सब मेरा, तू मेरा तो सब मेरा, फलक मेरा जमीन मेरी, और जो अगर तू मेरा नहीं तो कोई शेर मेरी नहीं। यानी मेरा परवरदिगार अगर तू मेरा है तो ये आसमान भी मेरा है, ये जमीन भी मेरी है, ये जमीन की तमाम नेमतें और ये आसमान की तमाम नेमतें मेरी है, और अगर तू मेरा नहीं है तो दुनिया की कोई चीज मेरी नहीं है।
अल्लाह से हमें ऐसी मोहब्बत करनी है, अल्लाह से ऐसा प्यार करना है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मैं सब समझाना ये चाहता था, हमारे हजरत अब्दस मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब नबरतुल्लाह और बरकतुल्लाह का मदरसा गुजरात में हमारे शहर के 18 किलोमीटर दूरी पर कायम है। आज भी इनके साहबजादे हजरत मौलाना रशीद अहमद साहब दामत बरकातुहुम, अल्लाह इनके इल्म व अमल उमर तक्वा परहेजगारी में खूब खूब बरकत नसीब फरमाए। वो हजरत के मदरसे को, हजरत के गुलशन को चला रहे हैं, हजरत के मदरसे को आज भी इन्होंने आबाद किया हुआ है। आप अपने बच्चों को भेजोगे इंशाल्लाह, आपका बच्चा कमकर आएगा इंशाल्लाह, अगर असातिज़ा के इत्राम के साथ, मदरसे की उसूल और पाबंदी के साथ रहेगा, आपका बच्चा कमकर होगा, वापस आपको हीरा बनाकर दिया जाएगा इंशाल्लाह, वापस आपको कीमती बनाकर दिया जाएगा इंशाल्लाह। हमारे मदरसे में मैं खुद भी पढ़ा हूं, और मेरे छोटे भाई अभी अब्दुल रहमान साहब जो हमको रात को तरावी में कुरान सुनाया, ये कुरान उसी मदरसे का पढ़ा हुआ है। मैंने जो कुरान पढ़ा वही मदरसे से पढ़ा है। बस अल्लाह से दिल से दुआ है, अल्लाह हम सबको कुरान करीम की तालीम का शौक पैदा फरमा दे। जैसे हम दुनिया की जिंदगी को समझते हैं कि दुनिया में हमेशा रहना है, नहीं है मेरे प्यारे दोस्तों, असल दीन भी सीखना है, कुरान को भी सीखना है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को भी सीखना है। जहालत वाली जिंदगी हमें नहीं गुजारनी, इतना इल्म हासिल करना हम सब के लिए जरूरी है, हम सब के लिए वाजिब है, हम सब के लिए फर्ज है कि हम हलाल को हलाल समझ सके और हराम को हराम समझ सके। इतना इल्म हर इंसान को जानना जरूरी है। अगर आपके इलाके में कोई अच्छा सा मदरसा नहीं है तो कोई दूर का तो मामला है नहीं भाई, गुजरात तो बिल्कुल करीब है, कोई दूर है भाई, कोई हिंदुस्तान के बाहर है, आप अपने बच्चों को पढ़ने भेजना चाहो तो शौक से भेज सकते हो इंशाल्लाह। मेरे मौलाना से भी कहा, हमारे महबूब भाई से भी कहा कि भेजो अपने बच्चों को, ताकि यहाँ की बस्ती का एक अच्छे से अच्छा आलिम तैयार हो जाए, एक अच्छे से अच्छा रहबर तैयार हो जाए और इस बस्ती को उठाने वाला बन जाए। और मेरे प्यारे दोस्तों, हमारा एक बच्चा कुरान पढ़ ले, एक बच्चा हदीस पढ़ ले, हम तो दुनिया से चले जाएंगे, बोलो चाहेंगे कि नहीं जाएंगे। अब हम तो दुनिया से चले गए, अब आमाल के दरवाजे बंद हो गए, नेक आमाल हम करना चाहे तब भी कर सकते हैं, बोलो कब्र में कर सकोगे नेक आमाल। लेकिन हमने अपने बच्चे को कुरान पढ़ाया, हमने अपने बच्चे को सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से वाकिफ किया, तो ये हमारी औलाद जितने भी नेक आमाल करेगी, जितने भी अच्छे काम करेगी, जितना लोगों को कुरान सुनाएगी, जितना सरकारे मदीना हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ को उम्मत में आम करेगी, उतना ही सवाब मां-बाप को भी मिलता रहेगा, मां-बाप के अकाउंट में भी इतना सवाब आता रहेगा। इस लिहाज से मेरे प्यारे दोस्तों, तय करो कि हम अपने बच्चों को कुरान पढ़ाएंगे इंशाल्लाह, कुरान की तारीफ को जरूरी समझेंगे इंशाल्लाह। आप बड़ी उम्र के हो गए हैं, अब मदरसे में नहीं जा सकते, हमारे इमाम मोहतरम ने भी फरमाया कि अगर कोई पढ़ना चाहे तो ईशा के बाद आकर मौलाना से कुरान सीख सकता है। भाई दुनिया का हर काम सीखना हमारे लिए आसान है, कुरान कैसे मुश्किल हो गया है? कुरान मुश्किल है भाई। अब सवाल ये होता है मेरे प्यारे दोस्तों कि इस दुनिया में सबसे बेहतर आदमी कौन? बोलो, है ये सवाल? ये सवाल हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए किराम से, हमारे आका हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबाए किराम ने पूछा कि दुनिया में सबसे बेहतर इंसान कौन? अगर हमें पूछा जाए तो हम क्या जवाब देंगे? बेहतर वो है जिसके पास मान ज्यादा हो, बेहतर वो है जो खूबसूरत ज्यादा हो, बेहतर वो है जिसके पास इल्म ज्यादा हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन वअल्लमा। इस दुनिया का सबसे बेहतर आदमी वो है जो कुरान को सीखे और सिखाए। क्या कहा? कुरान को सीखे और सिखाए। अब मेरे प्यारे दोस्तों, तुम अपने बच्चों को कुरान सिखाओगे, तुम्हारे बच्चे तुम्हें कहां से कहां तक पहुंचा देंगे? हदीस पाक में हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि जब कोई बच्चा मदरसे में आता है, मक्तब में आता है, बोलो कोई बच्चा मक्तब में आता है, और मौलाना साहब उस्ताद साहब बच्चे से कहते हैं, बच्चे पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वो बच्चा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अपनी मासूम जुबान से पढ़ता है, अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उस मासूम बच्चे के बिस्मिल्लाह पढ़ने की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बच्चे के लिए, उसके पढ़ाने वाले उस्ताद के लिए और उसके मां-बाप के लिए जहन्नम से खलासी का फैसला कर देते हैं।
तो भाई अपने बच्चों को कुरान जरूर पढ़ाओगे इंशाल्लाह, नबी करीम सल्लम की हदीस से जरूर वाकिफ करोगे इंशाल्लाह। हमारे मदरसे में आपके लिए दरवाजे खुले हैं, अगर आप आना चाहे मदरसे में अपने बच्चों को पढ़ाना चाहे बिल्कुल पढ़ा सकते हैं। मैं तो सबसे कहता हूँ, हमारे हजरत अब्दस मौलाना रशीद अब्बास साहब ने जिनका तस्करा किया, हजरत अब्दस मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब नबर दौर बरकतों के साहबजादे हजरत मौलाना रशीद अब्बास साहब मौलाना जानते हैं, शेखुल हदीस बदायूं उलूम सहारनपुर हजरत शेख हिरू साहब है, हजरत शेख हिरू साहब जो बड़े जबरदस्त वली कामिल है इस दुनिया के, हदीस पर सबसे ज्यादा नजर इनकी आज इस उम्मत में किसी की है तो इन्हीं की हो सकती है। सबसे ज्यादा हदीस पर अगर कोई नजर रखने वाला एक अल्लाह का वली है तो सहारनपुर में आप जाओगे तो देखोगे हजरत शेखुल हदीस मौलाना मोहम्मद हिरू साहब जौनपुरी दामत बरका तो बड़े ज़ईफ हो गए हैं, अल्लाह इनकी इल्म अमर उमर तकवा परहेज़गारी में खूब खूब बरकत नसीब फरमाए। उन्हीं के खलीफा है हमारे हजरत मौलाना रशीद अहमद साहब दामत बरका तो माही मदरसा जो मैं मदरसे में पढ़ा हूँ उस मदरसे में इनकी खानका भी चलती है, 10 दिन खानका चलती है। कितने दिन खानका चलती है? 10 दिन खानका चलती है और खानका में 3 पारे कुरान करीम के रोजाना सुनाए जाते हैं। कितने पारे? 3 पारे रोजाना सुनाए जाते हैं। 10 दिन में पूरा कुरान मुकम्मल होता है, हजरत अक्दस की दुआ भी आखिर में होती है। मैं कहता हूँ मुझ जैसे गुनहगार को नालायक को आप यहाँ बुलाते, उससे बेहतर है 10 दिन वहां पर आप आ जाओ। मुझ जैसे नालायक को आप यहाँ पर बुलाते हो, महबूब भाई और हमारे उस्मान भाई कहते हैं मौलाना आप तो अकेले आ सकते हैं, हम इतनी पूरी टीम कैसे आ सकते हैं? आप अकेले आ सकते हैं, आप 2 आदमी आने के लिए आपको टिकट पे इतनी परेशानी हो गई 2 आदमी को आने में, तो हम तो इतनी पूरी कॉम कैसे पूरी टिकट कैसे मिल सकती है? मैंने कहा अभी से ट्रेन का डब्बा बुक कर लो, हो जाएगी इंशाल्लाह। तो भाइयों कैसा बनता नहीं चाहता था, जहालत वाली जिंदगी नहीं गुजारनी चाहिए, अपने बच्चों को कुरान पढ़ाना चाहिए। दुनिया की तालीम से कोई इनकार नहीं है, डॉक्टर बनाया जा सकता है, बोलो कोई गलत है? डॉक्टर बनाना, इंजीनियर बनाया जा सकता है, दुनिया की तालीम पढ़ाई जा सकती है, लेकिन दुनिया की तालीम के पीछे पागल होकर हम दीन को छोड़ दें, हम कुरान की तालीम को छोड़ दें, हम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम को छोड़ दें तो ये गलत है। तो हमारे बच्चों को कुरान करीम पढ़ाएंगे इंशाल्लाह, बोलो तय करते हो इंशाल्लाह पढ़ाओगे बच्चों को कुरान? किसी दुनिया सिखाओगे नहीं, कुरान भी पढ़ाओगे इंशाल्लाह। अगर आप दूर न भेज सके कोई बात नहीं, अपने मौलाना के पास पढ़ाओगे, अपने करीब में भी तो मदरसे होंगे ना भाई, करीब में भी तो मदरसे, उस मदरसे में जाके बच्चे को कुरान जरूर सिखाओ, वो बच्चा कुरान पढ़ेगा इंशाल्लाह, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ करेगा इंशाल्लाह, अल्लाह हमारे दर्जात को बुलंद करेगा इंशाल्लाह। इसलिए कि मेरे प्यारे दोस्तों हम दुनिया से चले जाएंगे और आज हमने अगर अपने बच्चों को कुरान न सिखाया, सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम से वाकिफ न किया तो यही बच्चे कल कयामत में माँ बाप का गिरेबान पकड़ लेंगे, माँ बाप का गिरेबान पकड़ेंगे और अल्लाह से कहेंगे इलाहुल आलमीन हमें अदाब देने से पहले इन्हें अदाब देना शुरू कर दे, इसलिए कि हम तो कुछ नहीं जानते थे, इन्होंने सिर्फ हमें डॉक्टर बनाया है, हमें इंजीनियर बनाया है, लेकिन हमें नहीं सिखाया तो अल्लाह का कुरान नहीं सिखाया है, नहीं सिखाया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका नहीं सिखाया है, उस वक्त वो बच्चे कयामत के मैदान पे हमारे खिलाफ गवाही देंगे, बोलो बर्दाश्त होगा? ऐसी जिद्दत कोई बर्दाश्त कर सकेगा? इसलिए आज से मेरे प्यारे दोस्तों तय कर लो, अगर हमने कुरान पढ़ना नहीं सिखाया तो खुद सीखने की कोशिश करेंगे और अपने मासूम बच्चों को कुरान करीम सिखाएंगे जरूर इंशाल्लाह। अब बड़ों के लिए सीखने की शक्ल ये है, मौलाना के पास भी सीख सकते हैं, अल्लाह के रास्ते में निकलो, 3 दिन के लिए हो सके 3 दिन निकल सको, 40 दिन निकल सको, 4 महीना निकल सको, 4 महीना निकल कर भी कुरान सिखा जा सकता है, 4 महीने निकल कर भी अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को सीखा जा सकता है। और अपने मासूम मासूम बच्चों को मदरसों में बिठाओ, मकतब में बिठाओ, ये सीखने का छोटे बच्चों के लिए तरीका ये मकतब और मदरसा है और बड़ों के लिए ये दावत की मुबारक मेहनत है जिसमें निकलो मेरे प्यारे दोस्तों, बड़ी मुबारक मेहनत है, बड़ी अजीब मेहनत है, उसमें निकलोगे इंशाल्लाह कुरान भी सीखने मिलेगा, ईमान भी सीखने मिलेगा इंशाअल्लाह। जैसे कि सहाबाए किराम क्या फरमाते हैं, तअअल्लमनल ईमान सुम्मा तअअल्लमनल कुरान, पहले हमने ईमान सिखाया फिर हमने कुरान सीखा है। तो मेरे प्यारे दोस्तों ईमान का भी सीखना बहुत जरूरी है, बोलो सीखना जरूरी है कि नहीं? कलमे की हकीकत से वाकिफ होना जरूरी है कि मुसलमान अल्लाह ने हमें बनाया है, अल्लाह ने हमें कलमा दिया है, कलमा पढ़ने के बाद हमारी जिंदगी कैसी होनी चाहिए, हमें कैसी जिंदगी गुजारनी चाहिए, अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम शान वाले उम्मती हैं तो शान वाले उम्मती होने के नाते हमें कैसा रहना चाहिए, कैसी जिंदगी गुजारनी चाहिए, ये आप अल्लाह के रास्ते में निकलोगे, जमात में निकलोगे तो आपके लिए खुलेगी ये सब बातें।
फदाइल को सुनोगे। हजरत शेख उल हदीस मौलाना मोहम्मद ज़करिया साहब नबर अल्लाह व बरकतहू की किताब की तालीम आप करोगे सुनोगे उसमें सारे फदाइल सामने आएंगे। और मेरे प्यारे दोस्तों, दुनिया की जिंदगी हमने गफलत में गुजारी है, अल्लाह को नाराज करके गुजारी है। मौत का कोई पता है भाई? मौत का कोई पता नहीं है। उस वक्त सोचेंगे हाय अल्लाह तूने जिंदगी दी थी, हाय अल्लाह तूने जवानी दी थी, हाय अल्लाह तूने तंदुरुस्ती दी थी, मैंने तंदुरुस्ती में कुछ नहीं किया है, तुझे राजी करने वाले अमाल नहीं किए हैं, तुझे खुश करने वाले अमाल नहीं किए हैं, एक मर्तबा और जिंदगी दे दे ताकि मैं अपनी जिंदगी को सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक बनाकर आ जाऊं। अल्लाह फरमाएंगे नहीं मेरे बंदे, जिंदगी तो एक मर्तबा मिलती है, दूसरी मर्तबा मिलने वाली नहीं है। तो भाइयों, जितनी जिंदगी गफलत में गुजर गई है अल्लाह से माफी मांगोगे इंशाल्लाह, जो जिंदगी बाकी है उस जिंदगी को अल्लाह के हिसाब के मुताबिक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक गुजारने का खास तौर पर इंतजाम करेंगे। और आज से तय कर लो, कहो इंशाल्लाह, खुद भी कुरान सीखेंगे, अपने बच्चों को भी कुरान करीम सिखाएंगे इंशाअल्लाह। खुद भी कुरान सीखो मेरे प्यारे दोस्तों, दिल के कानों से ये बात सुनो ताकि अमल करना आसान हो जाए। मैं इसलिए हमारे नौजवान भाइयों को कहता हूँ, अल्लाह के बंदो, तुम बयान टेप तो करते हो, मोबाइल में करते हो, काश ये बयान तुम्हारे दिलों में टेप हो जाए। इसलिए कि इल्म सीनों में आता है, इल्म सीनों में आता है। अगर ये टेप दिलों में हुआ है इंशाल्लाह तो जिंदगी में अमल आसान हो जाएगा। मैं खुद अपनी जात के लिए डरता हूँ मेरे प्यारों, आप सुनकर अमल न करें तो इतना गुनाह नहीं है, सुना कर अमल न करने पर बहुत ज्यादा गुनाह है। आप मेरे लिए दुआ करोगे इंशाअल्लाह, अल्लाह मुझे अमल की तौफीक नसीब फरमाए। बोलो दुआ करोगे इंशाअल्लाह, मैं आपके लिए दुआ करूंगा, अल्लाह आपने सुनाया, अल्लाह आपको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आप मेरे लिए दुआ करोगे, मैंने सुनाया है, अल्लाह मुझे अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अगर आपकी जिंदगी में अमल हुआ, मेरी जिंदगी में अमल हुआ, अल्लाह मेरी जिंदगी को भी अच्छी बनाएगा, आपकी जिंदगी को भी अच्छी बना देगा इंशाअल्लाह। अल्लाह हम सबको कुरान करीम की तालीम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों से मोहब्बत नसीब फरमाए, और कुरान करीम की तालीम और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके हम सबको सीखने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। اللهم لك الحمد كما انت اهله فصلي وسلم على سيدنا محمد كما انت اهله وافعل بنا ما انت اهله فانك اهل التقوى واهل المغفره اللهم انت السلام ومنك السلام تبارك يا سيد الانبياء والكرام اللهم انا الى ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم انا نسالك المنافع وعمل المتقبل ورزق معاشر وشفاء من كل داء اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم انك عفو تحب العفو وانت كريم لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما والهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم لئن امسكت غناؤكم کو معاف فرما دے बड़ा करीब बहुत बड़े गुनहगार है, बड़े खताकार है, मुजरिम है, पापी है, सारी जिंदगी गुनाहों में गुजारी है, सारी जिंदगी नाफरमानी में गुजारी है। बड़ा करीब हम सबको माफ फरमा दे, बड़ा जितनी जिंदगी गफलत में गुजर गई माफ फरमा दे, जो जिंदगी बाकी है तू ही जानता है जिंदगी की कितनी घड़ियां बाकी है। अल्लाह उस जिंदगी को तेरे अहकाम के मुताबिक, तेरे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक गुजारने की तौफीक नसीब फरमा दे। बड़ा करीब ईमान काबिल, ईमान सादिक नसीब फरमा दे। बड़ा करीब हम सबको नमाज का इंतजाम करने वाला बना दे। इल्म सीखने की तौफीक नसीब फरमा, जहालत वाली जिंदगी से हिफाजत फरमा। कुरान सीखने की तौफीक नसीब फरमा, तेरे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक जिंदगी गुजारने की हम सबको तौफीक नसीब फरमा। बड़ा करीब हमें आपस में दुश्मनी के साथ जिंदगी गुजारने से हमारी हिफाजत फरमा। मोहब्बत के साथ जिंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमा। गफलत वाली जिंदगी से हिफाजत फरमा कर, तेरे ध्यान वाली जिंदगी नसीब फरमा दे, तेरे ध्यान वाली जिंदगी नसीब फरमा दे। बड़ा करीब हमारे हर अमल में इखलास इस्तिखलास इस्तिकामत नसीब फरमा दे। ऐ बड़ा करीब तेरे दीन की मेहनत के लिए हम सबको कबूल फरमा ले। बड़ा करीब उम्मत में जितने बीमार हैं तमाम को शिफाए कामिल आजरा नसीब फरमा। जितने उम्मत में परेशान हैं तमाम की परेशानियों को आखिर से दूर फरमा। बड़ा करीब जितने मरहूमीन मरहूमात इस दुनिया से रुखसत हो गए तमाम की करवट करवट मगफिरत फरमा दे। तमाम को जन्नतुल फिरदौस में आला सलाम मकाम नसीब फरमा दे। ऐ बड़ा करीब रमजान का महीना मुकद्दस महीना आया था, आज जा रहे हैं बड़ा करीब, कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं, बड़ा कदर करने की तौफीक नसीब।
फरमाते, नादरी हो गई हम सबको माफ फरमा दे, नादरी हो गई हम सबको माफ फरमा दे। बोला आइंदा जिंदगी में रमजान रहे तो बोला उसकी बदलने की तौफीक नसीब फरमा, बोला मरने से पहले पहले मौत की तैयारी की तौफीक नसीब फरमा दे, मौत आए तो ईमान और करने वाली मौत आए ऐसे फैसले फरमा दे, अल्लाह की रजा वाली मौत आए ऐसे फैसले फरमा दे, तेरे नबी की खुशनुदी वाली मौत आए ऐसे फैसले फरमा दे। और तेरी दुनिया से तो हर इंसान जाना है, असल जिंदगी का आखिरत की जिंदगी है, हमें दुनिया की जिंदगी में बहुत तुझे नाराज किया है, कब्र पर ही जिंदगी गुजारते हैं, बोला अब तो बहुत हो गया, अब तो तुझे राजी करने का इरादा करते हैं, बोला हम सबको तेरी रजा वाली जिंदगी नसीब फरमा दे, तेरी रजा वाली जिंदगी नसीब फरमा दे। बोला करीम हमें मांगना नहीं आता है, जो मांग रहे वो भी अता फरमा दे, जो मांगने से रह गया अपने फजल करम से अता फरमा दे। बोला करीम जिन लोगों ने हमें दुआओं के लिए कहा या लिखा या हमसे उम्मीद रखते हैं, बोला हम पर एहसान है, बोला इस बस्ती के दिलों में तूने मोहब्बत डाली हमारी, ये बोला तेरा एहसान है, जिन्होंने हम पर एहसान किया है, जिन्होंने हम पर मेहरबानी की है। बोला करीम तू तमाम के नाइस मकासिद को पूरा फरमा दे, तमाम को बेहतरीन बदला दुनिया में भी नसीब फरमा, आखिरत में भी नसीब फरमा, मोहब्बत करने वालों को बेहतरीन बदला नसीब फरमा, एहसान करने वालों को बेहतरीन बदला नसीब फरमा। बोला करीम हम तो इनके एहसान का बदला नहीं दे सकते हैं, बेशक तू ही दे सकता है। बोला करीम तेरे खजानों में कोई कमी नहीं है, तेरे खजानों में कोई कमी नहीं है। बोला करीम तमाम एहसान मंदों के दाई मकासिद को पूरा फरमा दे। बोला करीम जितने उम्मत में परेशान है हर एक के दिल से तू आती है, कोई औलाद के मामले में परेशान होगा, कोई कारोबार के मामले में परेशान होगा, कोई बीमारी के मामले में परेशान होगा, कोई अपनी बीवी के मामले में, अपने बच्चों के मामले में, अपने घर वालों के मामले में परेशान होगा, कोई अपनी औलाद के रिश्ते के मामले में परेशान होगा, तमाम की परेशानियों को आप इससे दूर फरमा दे। हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी खैर की नाइत की दुआएं मांगी है उसमें हमारा पूरी उम्मत का हिस्सा नसीब फरमा दे, और जिन जिन शुरू से पना मांगी है उनसे हमारी पूरी उम्मत की फरज फरमा दे।